थमता ही नहीं है, जब शुरू होता है ना ये कभी थमता मेरी हिचकी की था। हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। तो गाइस आज मैं एक चैलेंज वीडियो करने वाली हूँ। मेरे सब्सक्राइबर ने काफ़ी दिन से मुझे रिक्वेस्ट करी है हिचकी चैलेंज करने के लिए, हिकअप्स चैलेंज करने के लिए। तो गाइस आज मैंने सोचा क्यों ना ये वीडियो कर लूँ। एक्चुअली दोस्तों आज मेरा व्रत है, आज मैंने दोस्तों कुछ भी नहीं खाया है, आज मेरा निर्जला व्रत है। तो मैंने सोचा ये वीडियो कर लेती हूँ, आज इतना काम भी नहीं है, खाना वाना नहीं है। तो गाइस आज मैं एकदम फास्टिंग होकर ये वीडियो करी हूँ। प्लीज़ मुझे थोड़ा सपोर्ट कीजिएगा और प्लीज़ पूरा वीडियो देखिएगा। तो चलिए शुरू करती हूँ आज की चैलेंज। ओ माय गॉड, हिचकी आ रही है। देखती हूँ कितना तक ये हिचकी आता है। माय गॉड, अभी शायद बाप रे फिर से आ गया। अभी तो शायद ये रुकने का नाम ही नहीं लेगा। इतनी गर्मी है, इसे इतनी गर्मी है इसमें एक चीज बंद नहीं होती। शायद आज इस तरह से रहना पड़ेगा। ये हिचकी तो यार आज बंद ही नहीं होगा। अरे नहीं रुक रहा है, क्या हुआ? मुंह बंद करना पड़ेगा। मुंह बंद करने से भी आता है। अरे बाप, बहुत गर्मी है यार, बहुत गर्मी है यार। ये क्यों नहीं रुक रही है? बंद करने से भी आता है। गल में दर्द, इतनी गर्मी है यार। अरे यार आज हिचकी बंद ही नहीं होगा यार। कितना बार किया यार, काउंट भी नहीं किया। दोस्तों आप लोग काउंट कीजिएगा, आप लोग काउंट कीजिएगा, ठीक है? आज तो नहीं रुकेगी दोस्तों। दोस्तों मैंने फैन नहीं चलाया, आपको आवाज सुनाई नहीं देगा इसलिए, बट इतनी गाड़ी की आवाज और उधर डॉगी की इतनी आवाज बहुत आ रही है। देखिए यहाँ पर डॉगी ये थमता ही नहीं है, जब शुरू होता है ना ये कभी थमता मेरी हिचकी की था थमता ही नहीं है दोस्तों।
ये जब शुरू करता है भोगना, बस इस तरह से भोगता ही रहता है, जैसे मेरा हिचकी अभी थाम ही नहीं रही। तो गाइस आज की मेरी ये वीडियो हिचकी चैलेंज वीडियो आपको कैसी लगी, हिकअप्स चैलेंज वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट कीजिएगा दोस्तों। आज दोस्तों मैंने बहुत मुश्किल से ये वीडियो बनाया, क्योंकि आज दोस्तों मैंने आपको पहले भी बोला है मैं आज निर्जला व्रत में हूँ, फिर भी दोस्तों आज मैंने ये चैलेंज किया है। तो आशा करता हूँ आज की मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कीजिएगा दोस्तों, और हाँ सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो। आपसे मुलाकात हो रही है और एक नया फ्रेश वीडियो या ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।